दोस्तों, क्लाउन फिश एक ऐसी मछली है जो पैदा तो मेल होती है, लेकिन अगर किसी कारण से उसका पार्टनर मर जाता है तो 6 महीनों के अंतराल में ये क्लाउन फिश मेल से फीमेल में बदल सकती है और यहां तक कि वो अंडे भी दे सकती है। ये ट्रांसफॉर्मेशन सिर्फ वन साइडेड होती है, यानी एक बार मेल से फीमेल में बदलने के बाद वापस फीमेल से मेल नहीं बन सकती। इसी तरह ब्लू रैसिव फिश, कॉरल्स, मेंढक जैसे कुछ जीव ऐसे हैं जो अपना जेंडर बदल सकती है, और ऐसा टेम्परेचर चेंजेस, सोशल चेंजेस और एनवायरमेंटल चैलेंजेस के कारण करते हैं। इस तरह के जेंडर बदलाव को सीक्वेंशियल हर्माफ्रोडाइटिज्म कहते हैं।